हेलो एंड नमस्ते एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो दिस व्लॉग इज़ अबाउट आवर बस राइड। हमने बस राइड लिया, हम बस से कहाँ गए और हमने पूरे दिन क्या किया, उसके लिए प्लीज़ वॉच दिस वीडियो। ये मेरा फर्स्ट टाइम था अक्षिता को बस में लेके जाना और बहुत ही इजी एंड कन्वीनियंट था। काफ़ी स्पेशियस होती है यहाँ की बस और आपके पास टाइम है तो प्लीज़ बस का यूज़ करिए। और मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ हाउ दिस वर्क्स। सो आपके पास एक फ़ोन में आप प्रोंटो ऐप डाउनलोड कर लेते हैं, उसमें आप मनी रिचार्ज कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसे ही एंटर करेंगे ये मशीन लगी होती है, सो आप उसमें आप अपने फ़ोन के ऐप को स्कैन करिए, फिर इट्स यू आर गुड टू गो। काफ़ी ईजी रहता है। सो यहाँ पे अक्षता ने काफ़ी इन्जॉय किया बस राइड। उसको कार सीट बिल्कुल पसंद नहीं है उसमें बैठना। सो यहाँ पे शी वॉज़ वेरी फ्री। उसको काफ़ी अच्छा लग रहा था, इंडिपेंडेंट उसको लग रहा था, आराम से बैठी हुई थी। काफ़ी उसने इन्जॉय किया, बिल्कुल मुझे परेशान नहीं किया। हमने अपने फर्स्ट बस से उतर के सेकंड बस की तरफ जा रहे हैं और यहाँ पे आपको अदर साइड दूसरी बस मिलती है। सो वी आर गोइंग ओवर देयर। मुझे यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही अच्छा लगता है कि कोई भी टूरिस्ट प्लेस हो या पब्लिक, मोस्ट ऑफ द पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो, यहाँ पे हर चीज़ व्हीलचेयर एक्सेसिबल होती है। और अगर आपके पास बच्चे हैं तो आप स्ट्रोलर से भी ट्रैवल ईजिली कर लेते हैं। तो बड़ा ईजी सा लगता है अगर आप अकेले भी बच्चे को लेके कहीं जा रहे हैं। ये हमारी दूसरी बस आ गई और उस बस में बैठ के हम सैन डिएगो स्टेट यूनिवर्सिटी पहुँचे। यहाँ पे हम बस से उतर गए थे और हम कहाँ जा रहे हैं। सो हम जा रहे हैं अक्षिता की हियरिंग टेस्ट कराने। अक्षिता को, जब बच्चे यहाँ पे बॉर्न होते हैं तो उनका यूजुअली हियरिंग टेस्ट होता है। सो शी पास दैट हियरिंग टेस्ट, बट फिर भी सिंस उसका स्पीच डिले था तो हमने सोचा वाई नॉट जस्ट गो हेड एंड टेक हियरिंग टेस्ट अगेन। और ये फ्री होता है अप टू एज ऑफ 3 यहाँ पे गवर्नमेंट की तरफ से। सो उसका फ़ायदा आपको उठाना चाहिए। सो ये उसका हियरिंग टेस्ट जहाँ पे क्लिनिक है, स्पीच एंड हियरिंग टेस्ट क्लिनिक, हम यहाँ पे एंटर करने वाले हैं। ये उसका इंटीरियर इनसाइड का है, बैठने का वेटिंग एरिया है। यहाँ पे उसने बहुत ही इंजॉय किया। शी प्लेड अ लॉट। उसको बुक्स मिल गई, चेयर टेबल पे बैठ के शी वाज रीडिंग बुक्स। तो उसको अच्छा लगा। यहाँ पे मैं थोड़ा सा बता दूँ उसका हियरिंग टेस्ट कैसा रहा। सो शी पैस्ड 2 टेस्ट उसने काफ़ी अच्छे से पास कर लिया। और सिंस वो सो गई थी तो उसका थर्ड टेस्ट नहीं हो पाया। सो हम फिर से आएंगे उसका थर्ड टेस्ट लेने। सो हियरिंग टेस्ट में क्या करते हैं कि पर्टिकुलरली बच्चों को डिफरेंट साउंड सुनाते हैं, कम वॉल्यूम पे, थोड़ी ज़्यादा वॉल्यूम पे, डिफरेंट फ्लोस के साथ। सो कैसे बच्चे इंटरेक्ट करते हैं ये रहता है। और मशीन कान में एंटर करते हैं, उनको ईयर ड्रम्स को चेक करते हैं एक्चुअली कि वो कैसा रिएक्ट कर रहा है विथ साउंड। सो ओवरऑल काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा हमारा। उसके बाद हम यहाँ बाहर निकले और सिंस ये स्टेट यूनिवर्सिटी के अंदर ही था तो मैंने सोचा मैं आपको यहाँ की स्टेट यूनिवर्सिटी दिखा देती हूँ, सैन डिएगो स्टेट यूनिवर्सिटी। यहाँ पे बेंचेस को बड़े अच्छे कलरिंग की हुई थी, उस पर कुछ ना कुछ लिखा हुआ था, तो जो बड़ा अच्छा सा लग रहा था देखने को।
उसके बाद मुझे म्यूज़िक सुनाई दी, तो मैं उस आवाज़ को फॉलो करते हुए देखिए मैं कहाँ पहुँची और मैंने क्या सुना यहाँ पे। मुझे कॉलेज कैंपस बहुत ही सुंदर लगा, काफ़ी ग्रीनरी थी, सारी फैसिलिटीज़ थी विद इन कैंपस। सो अच्छा लगा ओवरऑल यहाँ पे घूम के विज़िट करके। उसके बाद हम स्टारबक्स कॉफ़ी जा रहे थे, वहाँ पे हमने कॉफ़ी ऑर्डर किया। अक्षिता के लिए हमने बनाना लोफ ऑर्डर किया और इसका इंटीरियर बड़ा ही एम्बियंस बड़ा ही सुंदर सा था। हमने काफ़ी इन्जॉय किया अपना पूरा डे। सो आई होप यू गाइज enjoy दिस वीडियो। सो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाइए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। प्लीज़ शेयर करिए।